us, our project is based on hydroelectric power plant. First of all, I tell you about hydroelectric power plant. It is one of the cleanest methods of producing electricity. The water available at the high head, that is potential energy. That converts into kinetic energy. Kinetic energy, we generate the mechanical power, and with the help of generator, the mechanical power is converted into electric power. Thank you and have a nice day. Good afternoon, sir. So we are the students of class 5th. So today we are discussing about thermal power plant. So Akriti, please say something about thermal power plant. So इसके बीच में एक पानी पड़ा है, वो boil हो रहा है, इसमें से steam निकल रही है और ये टर्बाइन घूम रहा है और ये इंडस्ट्रीज, टाउन, विलेज, फैक्ट्रीज पे electricity produce कर रहा है. But coal is very important part of the thermal power plant. Parneet, please say something about this. Sir, thermal power plant जो है वो basically सर थर्मल पावर प्लांट है वो बेसिकली यूज होता है रैंकिन साइकिल पे. प्लीज हेल्प मी से समथिंग अबाउट दिस. थर्मल पावर प्लांट इज यूज्ड टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी इन विलेजेस, सिटीज, इंडस्ट्रीज एंड फैक्ट्रीज. थर्मल पावर प्लांट की मेन मतलब ये होती है, वहाँ पे एक जनरेटर होता है. जब जनरेटर को स्टीम मिलती है, तो जनरेटर घूमता है, तो घूमने के बाद जोर से बोलना. Evolution of communication from stone age to modern age. सबसे पहले मैं आपको कम्युनिकेशन के बारे में बताना चाहूँगी. कम्युनिकेशन होता है किसी से बात करने का जरिया. हम अपने मन की भावनाओं को किसी के सामने प्रकट करते हैं, उसे बोलते हैं कम्युनिकेशन. हमारी फर्स्ट स्टेज है स्मोक सिग्नल, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे आग टाइप रखी हुई है, पत्थर रखे हैं. आप सोच रहे होंगे ये क्या है, तो मैं आपको बताती हूँ ये क्या है. पहले ज़माने में लोगों के पास मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट नहीं होते थे, तो वो क्या करते थे, वो आग लगा देते थे और जो आग का धुआं होता था वो ऊपर जाता था, वो संदेश का काम करता था. आग लगाने का मतलब ये था कि जो धुआं ऊपर जाता था, दूसरे आदमी को पता चलता था कि वहाँ पर किसी ने आग लगाई हुई है, उसे पता चलता था कि वहाँ पर कोई मुसीबत में है, उसको मदद की ज़रूरत है. थैंक यू. लंबी दूर तक संदेश पहुँचाने के लिए इस्तेमाल किया जाता था. लोग कबूतरों को घर पर पालते थे और उनके पैरों में संदेश बांधकर भेजते थे. दूसरा आदमी जब कबूतर को अपने पास उड़ते हुए दिखता था, तो वो कबूतर के खाने के लिए कुछ रख देता था. जब कबूतर को खाने के लिए बैठता था, तो दूसरा आदमी आकर कबूतर के पैर पर संदेश निकालकर उसको पढ़कर उसका उत्तर लेकर भेज देता था. ऐसे ही वो बातचीत करते थे और दुनिया के बहुत सारे गुड आफ्टरनून. Today our group is presenting a model on topics Earth's interior, rock cycle and earthquake. Just like an onion, the earth is made up of several layers. The uppermost layer is called the crust. It consists of silica and alumina and is called sial. The oceanic crust mainly consists of silica and magnesium and is sima. Just beneath the crust is the mantle, which extends up to depth of 2900 kilometer below the crust. 2900 kilometer below the crust, the innermost layer is called the core. It is made up of nickel and iron and is gneiss. The central core has very high temperature and pressure. जब हमारी अर्थ अचानक से हिलने लग जाती है, हम उसे अर्थक्वेक कहते हैं. अर्थक्वेक जो है वो वॉल्केनिक इरप्शन से भी होता है, और जो हमारी अर्थ के नीचे टेक्टोनिक प्लेट्स होती हैं, जब वो मूवमेंट करती है, उससे भी अर्थक्वेक होता है. The endless process by which rocks are formed, destroyed and formed again is called rock cycle. There are three types of rocks: igneous rock, metamorphic rock and sedimentary rock. Igneous rocks formed when cooling of lava is hot is called igneous rock. Sedimentary rocks are in river are called sedimentary rock, and metamorphic rock combination of igneous and sediment. Good afternoon. I am Shreya and I am Dia. So today we have made the model on safe environment. So after starting it, I am telling you that we have divided it into four parts. So first stage is about dustbins.
So we have three types of dustbin here. It is reduce, it is reuse and recycle. So it is a paper. इसमें अखबार है, ऐसी जो चीज़ें आपके घर में होती हैं तो आप इसे रिसाइकिल कर सकते हैं और फिर आप इसे वापस यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक ऐसे ही इंसान बनाया है जिसके हाथ में एक पेपर बैग है। ये हमें ये बताता है कि हमें जो हम बैग्स यूज़ करते हैं वो हमें पेपर बैग्स या कोई अलग मटीरियल यूज़ करना चाहिए, बस हमें प्लास्टिक नहीं यूज़ करना चाहिए। ये हमारा है तीसरा स्टेप एंड इट इज़ फूड बैंक। फूड बैंक एक ऐसी जगह है जहाँ पे हम अपना फूड जो बचा कुचा या रेस्टोरेंट का होता है वो हम स्टोर कर सकते हैं और या तो किसी नीडी पर्सन को दे सकते हैं। यहाँ पे ये चीज़ हमने इसीलिए बनाई है ताकि हम ऐसा लोगों को दिखा सकें कि रात को जो लोग भिखारी लोग या बैगर्स जो होते हैं वो इसे वो यहाँ आके फ्रेश फूड खा सकें। और यहाँ हमने सोलर एनर्जी बनाई है जो सन से प्रोवाइडेड होती है, तो ये हमें यूज़ करनी चाहिए बिकॉज इट इज़ गुड और ये हमें नेचर ने प्रोवाइड किया है। सो हमारा सेकंड स्टेज है विंड एनर्जी। विंड मिल्स जब हिलेंगे तो यहाँ पे जो घर है यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड होगी। और यहाँ पे हमने सेफ फॉरेस्ट पे एक छोटा सा बनाया है एरिया। यहाँ पे हमने काफ़ी सारे ट्रीज ग्रो किए हैं और एनिमल्स क्ले से बनाए गए हैं और ये हम ये दिखा रहे हैं कि हमें एनिमल्स और ट्रीज को सेव करना चाहिए। सो हमारा थर्ड स्टेज है अबाउट एक्वेटिक एनिमल्स। सो हम दिखा रहे हैं कि एक्वेटिक एनिमल्स जो हैं वो ऐसे पानी में, और यहाँ पे लोगों ने अपना गंद केमिकल्स जो होते हैं फैक्ट्रीज के वो गारबेज और भी काफ़ी सारी जो गंदी चीज़ें होती हैं वो इधर डाली गई हैं। और यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं फिशेस, टर्टल्स, स्टार फिशेज, ये सब ऐसे ही मर रहे हैं। और अगर ये मर गए तो हमारे जो आगे की जनरेशन होगी वो इन सबको नहीं देख पाएगी और ये सब जो हैं वो विलुप्त हो जाएंगे। करना चाहिए ताकि हम घर में पानी का यूज़ कर सकें और बच्चे को जो पानी से हम गार्डन में डाल सकते हैं, कार वॉश कर सकते हैं और हम पानी पी सकते हैं फिल्टर करके। और हमें पब्लिक बस यूज़ करनी चाहिए। अगर हम अपनी अपनी गाड़ियाँ यूज़ करेंगे उससे बहुत पोल्यूशन क्रिएट होगा और इसलिए हमें ये पब्लिक बस पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ करना चाहिए और हमें ट्रैफिक रूल्स मानने चाहिए और ट्रैफिक लाइट्स। थैंक यू।